सुन फ्रैंकलिन, मैं मिस्टर बीस्ट बोल रहा हूँ यार। मेरा पंखा बिल्कुल नहीं चल रहा, ऊपर से बहुत गर्मी लग रही है। तू जल्दी से आओ। चलो। वादों से अपने मुकरता नहीं, मरने से मैं कभी डरता नहीं। I have the electrician here. He's just checking the wiring now. Yep, should be all set. Give it a try. It's working. Thank you so much.